अस्सलाम वालेकुम, आई एम मलाइका नूर और आज हम डिस्कस करेंगे आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन जो कि वेंट्रिकुलर इवेंट्स में है। वेंट्रिकुलर इवेंट्स में हमारे पास आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होती है, उसके बाद आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन होती है। अब आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन का मतलब ये होता है कि मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उनकी लेंथ सेम रहती है लेकिन उनमें टेंशन डेवलप होती है, तो इसको हम कहते हैं आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। ये जो साइकिल होता है आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन का या जो ये पीरियड होता है ये 0.05 सेकंड का होता है। इसको हम आइसोवॉल्मेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन भी कह रहे होते हैं। जब एट्रियल सिस्टोल एंड होता है तो हमारे पास वेंट्रिकुलर इवेंट्स स्टार्ट हो जाते हैं और एट्रियल सिस्टोल के बाद हमारे पास जो एवी वॉल्व्स होते हैं वो क्लोज हो जाते हैं, यानी कि जो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व्स होते हैं जो एट्रियम और वेंट्रिकल्स के दरमियान होते हैं वो क्लोज हो जाते हैं, क्योंकि वेंट्रिकल में जो प्रेशर होता है, जो वेंट्रिकुलर प्रेशर होता है बहुत ज़्यादा हो जाता है। उसकी वजह से हमारे पास एवी वॉल्व जो होते हैं वो क्लोज़ हो जाते हैं। सेमिन्यूलर जो वॉल्स होते हैं वो ऑलरेडी क्लोज होते हैं, तो हमारे पास जो वेंट्रिकल्स होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं एज क्लोज्ड कैविटीज़। अब जो हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड होती है वो भी आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के पीरियड में ही हो रही होती है ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व। और सिग्निफिकेंस क्या होते हैं आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के, तो इसमें जो वेंट्रिकुलर प्रेशर होता है ना वो इंक्रीज़ कर जाता है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करता है, शार्पली इंक्रीजेस। तो इसकी सिग्निफिकेंस में यही आता है कि वेंट्रिकुलर प्रेशर इंक्रीज़ हो जाता है और फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है इसमें ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व।